Let's make this easy, healthy and tasty pesto rice recipe with 52 grams of protein. सबसे पहले पैन में ऐड करेंगे 1 tablespoon of oil, 1 tablespoon of sliced garlic, 1 onion, half cup of broccoli, थोड़ा सा कैप्सिकम एंड कैरेट. आपको अगर और भी कोई वेजिटेबल्स ऐड करना है तो आप यहाँ पे कर सकते हैं. थोड़ा सा सॉल्ट एंड ब्लैक पेपर मैंने ऐड किया है एंड कुक फॉर अराउंड 3 to 5 मिनट्स. यहाँ पे मैंने पनीर ऐड किया है. पनीर एंड में भी ऐड कर सकते हैं, बट यहाँ पे टू गेट दैट कलर एंड क्रिस्पीनेस यहाँ पे मैंने पनीर ऐड किया है. जब सफिशिएंट पनीर कुक हो जाए जितना आपको चाहिए, इसके बाद आप एक मिक्सिंग जार ले एंड उसमें ऐड करेंगे बॉइल्ड पालक, थोड़ा सा बेसिल, गार्लिक, चिली एंड थोड़ा सा पनीर. यहाँ पे टोटल 200 ग्राम्स लो फैट पनीर मैंने यूज़ किया है. 15 ग्राम्स अराउंड मैंने सॉस में ऐड किया है, बाकी का क्यूब्स करके मैंने रेसिपी में यूज़ किया है. सॉस ऐड करने के बाद आप 2 मिनट्स इसे कुक कर ले. इसके बाद ऐड करेंगे 150 ग्राम्स ऑफ राइस, थोड़ा सा कोरिएंडर, सारी चीज़ों को मिक्स करना है. चेक फॉर सॉल्ट एंड इट्स रेडी.